One of the top 10 private B schools in India. Our focus is on cutting edge domain knowledge and benchmarking with world-class businesses. Big Tech, excellence with values. आदरणीय अभूतपूर्व विजय मिली, दिल्ली की जनता को अभूतपूर्व विजय मिली। 70 में से 67 सीट भारत के इतिहास में कभी सुनने को नहीं मिली। ये दिल्ली की जनता की जीत है, बहुत बड़ी जीत है, आप सब लोगों की जीत है। लेकिन नीतीश जी, मैं आपको बताना चाहता हूं, इस जीत में सबसे बड़ा श्रेय दिल्ली में रहने वाले पूर्वांचल के लोगों का, बिहार के लोगों का। जितना जम के दिल्ली में रहने वाले पूर्वांचल और बिहार के लोगों ने आम आदमी पार्टी का समर्थन किया, जितना जम के दिल्ली में रहने वाले बिहार के लोगों ने ईमानदार राजनीति का समर्थन किया, आप लड़ती रही है। 49 दिन की जो सरकार थी, पिछले साल जब हमारी 28 सीट आई थी, 49 दिन की सरकार बनी थी, तो हमारी 49 दिन की सरकार की एक ही चीज लोगों को याद थी कि जब 49 दिन की सरकार बनी तो दिल्ली के अंदर पैसे लेने बंद कर दिए थे सब लोगों ने, भ्रष्टाचार खत्म हो गया। तो जैसे ही इस बार दोबारा हमारी सरकार बनी, सबसे पहला काम हमने किया भ्रष्टाचार के ऊपर वार करने का। सबसे पहले हम लोगों ने एंटी करप्शन ब्रांच हमारी जो थी उसको सुदृढ़ करने का काम हम लोगों ने शुरू किया, और 3 महीने के अंदर जिस तरह से हमने 49 दिन के अंदर दिल्ली से भ्रष्टाचार खत्म कर दिया था, सरकार बनने के बाद पहले 3 महीने के अंदर दिल्ली के अंदर भी भ्रष्टाचार दोबारा हम लोगों ने खत्म कर दिया। दुकान वाले बताते थे, सरकारी दफ्तरों में जो लोग काम करने जाते हैं वो बताते थे कि हमारे से पैसे देने बंद कर दिए। एंटी करप्शन ब्रांच के अंदर हम लोगों को अच्छे अफसरों की जरूरत थी। आप सब लोगों को पता है कि दिल्ली पुलिस हमारे कंट्रोल में नहीं है, हमारे अंदर नहीं आती है। तो मैंने अन्य कई मुख्यमंत्रियों से संपर्क किए कि हमें ईमानदार अफसरों की जरूरत है, ईमानदार पुलिस वालों की जरूरत है, कुछ हमें मदद कीजिए। और आज इस मंच से मैं नीतीश कुमार जी का धन्यवाद देना चाहता हूं, मुख्यमंत्री का, कि केंद्र के अंदर बैठी भारतीय जनता पार्टी। आप लोगों को याद होगा 10 जनवरी को रामलीला मैदान में दिल्ली के चुनाव के ठीक पहले, महीना भर पहले, प्रधानमंत्री जी ने आके कहा था कि केजरीवाल नक्सली है। देश के लोग इस किस्म की राजनीति नकार चुके हैं, ये गाली गलौज की राजनीति है।